चक्की पे देख रहे हो कि इससे रैंप काम नहीं कर रहे बिल्कुल ही। खराब मशीना से तैयार किए जाते हैं और किस तरह तैयार किए जाते हैं ये भी दिखाऊंगा। अगली वीडियो मेरी ज़रूर चेक करना। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। किसी तरह की भी प्रॉब्लम हो इंजन को तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दे दिया, अपना व्हाट्सएप नंबर, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। सारा देसी डीजल इंजन।